इनलेट वाल्व चेक करने जा रहे हैं। इनलेट वाल्व में देखिए 2 इनलेट वाल्व लगा हुआ है, ये वायर हटाएंगे और इस पर यहाँ पर रेजिस्टेंस चेक करेंगे। 2 यहाँ पर देखिए 2 पिन है, इन दोनों पिन में क्लैंप एमीटर का दोनों तार लगाएंगे। ठीक लग गया। अब यहाँ 20 किलो ओम से सेट किया मीटर को। अब रेजिस्टेंस वैल्यू क्या आ रही है 4.5 किलो ओम। ये कितनी आनी चाहिए 3.5 से 5.5 किलो ओम के बीच में आनी चाहिए। अगर आ रही है तो हमारा वो जो इनलेट वाल्व है वो सही है। ये प्रोसेस होगा दोनों इनलेट वाल्व के लिए, ठीक है। और इस पर जब आपको वोल्टेज चेक करना होगा तो एसी वोल्टेज में एसी वोल्टेज चेक कर लेंगे।